कैसी लग रही है? मस्त लग रही है। मस्त लग रही है। तो अब की बार अगर आवाज़ करी ना तो फाड़ दूंगा। ठीक है? हैं? देख ले, आवाज़ नहीं करनी चाहिए टाइमिंग चैन में। बस टाइमिंग चैन नहीं डालना नहीं, सर्विस भी करनी है, टाइमिंग चैन भी। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो काफ़ी दिन से वीडियो डल रही थी क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था, तो आज मैं वीडियो डाल रहा हूँ। फ़िलहाल ये गाड़ी काफ़ी आवाज़ कर रही है, टाइमिंग चैन में इसकी दिक्कत हो रही है। 2 बार मैंने इसकी टाइमिंग चैन डलवा ली है। न्यूट्रल पे करके मैं दिखाता हूँ। ये आवाज़ कर रहा है इसका, यहाँ से डलेगी टाइमिंग चैन। ये किट किट कर रहा है। ये नंबर प्लेट भी नहीं मंगवाऊंगा मैं इसकी, ये नंबर प्लेट भी, और इसको पूरा मरगाट। यार मैं सोचता हूँ ये मजबूत चीज़ है, ये हिल रही है। नंबर प्लेट नहीं मंगवाऊंगा, ओरिजिनल है गाइस, तो मैं इसको काटना नहीं चाह रहा। ये क्या था? गिर मत जाइए, दांत तोड़वा ले कभी। ये ब्रेक बहुत, अबे बहुत तेज लग रहा है, भीगे हुए बारिश में। क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? तेरे दांत टूट जाएंगे, जाम हो जाएंगे रास्ते में। ये मैं कभी चला के चेक कर रहा हूँ। है ना, अबे तो जाम हो रखी है बारिश में। मैं क्या कह रहा हूँ, ओरिजिनल हीरो की डाली उसके अंदर, ठीक है? मैं कह रहा हूँ ओरिजिनल हीरो की डाली उसमें। हाँ, अभी पता करके आऊँ मैं कितने की है। अगर तुमने कोई A स्टार वे स्टार डाली तो तुम देख लेना फिर क्या होगा। तुमने बहन से 2 बार ऐसा सीन कर दिया मेरे साथ। बंदों क्या मुंह दिखाऊं कि कहाँ से करवाए करो। रिजवान भाई हैं क्या? कौन से मैकेनिक? खान ऑटो सर्विस है। तो गाइस, गाड़ी मैंने खड़ी कर दी है बाहर, अभी मैकेनिक आ रहे हैं। तो उसमें टाइमिंग चैन और इसकी प्रॉपर सर्विस, ओरिजिनल इसके अंदर ब्रेक शू और एयर फिल्टर, दोनों ब्रेक शू बदलेंगे और एयर फिल्टर बदलेगा, टाइमिंग चैन। बाकी फिर इसमें टेपिंग बाहर का काम तो मैं बाद में भी करा लूँगा। पहले मैं सोच रहा था कि भाई मैं वैसा काम कराऊँ, इंजन से रिलेटेड काम करा लूँ। अगर इंजन से रिलेटेड काम नहीं कराऊँगा तो फिर गाड़ी दिखने में कैसी भी हो। जब इंजन ही कामयाब नहीं रहेगा तो फिर गाड़ी में पैसा लगा के फ़ायदा क्या होगा? ठीक है। शक्ल से पता लग रहा मैं यूट्यूबर हूँ। देख ले, नाश हो रखा। हाँ, वीडियो यूट्यूब पर डालूंगा। 6 महीने से सर्विस नहीं करी, तेल नहीं गिरा, कुछ नहीं गिरा, चैन टाइट वाइट कुछ नहीं करवाई। देख लो कैसे हो रखी है, एकदम जंग लगा पड़ा चैन में। बस 2 महीने और चला लेता, चैन सेट भी बोल जाता। चल अब जल्दी ऑयल निकाल के दिखा दे। इसमें निकलेगा भी ऑयल, मुझे लग नहीं रहा। कैसा, गाड़ी चली है ज़्यादा? हैं? ऑयल तो है यार, मैं तो सोचा था ऑयल नहीं है, पर लेकिन काला हुआ पड़ा।